नए वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल साधक परिवार को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मेरा नाम रामानुज जायसवाल है। मैं प्रतापगढ़ यूपी से हूँ। मेरा भी पढ़ाई बीकॉम लास्ट ईयर चल रहा है। यहाँ किस लिए आया? मैं सूरत साईं जी के दर्शन के लिए आया हूँ। केवल स्पेशली साईं जी के दर्शन के लिए आया हूँ मैं सूरत। कितने सालों से जुड़े हो बापू? मैं बापू जी से लगभग 10 सालों से 2009 में दीक्षा ली थी साईं जी से। अभी कोई गलत गतिविधियाँ देखी कि आश्रम के अंदर कोई गलत काम होते हो? कोई गलत गतिविधि आज तक मैंने कहीं भी, छोटा भी आश्रम हो चाहे बड़ा भी हो, कहीं भी कुछ नहीं देखा। क्या देखा था बापू में पहली बार, मतलब बापू से जुड़े? पहली बार में बापू जी को देखा तो अजीब सा, एकदम अचंभा सा रह गया। मैंने उनको देख के, मतलब वैसे जैसे महापुरुष दुनिया में कोई है ही नहीं। क्या मांग करोगे सरकार से? सरकार से यही मांग है कि बापू जी को जल्द से जल्द बाहर आएं और भारत विश्व गुरु बने। आपने देखा, भाई ने ही बताया कि सालों से संत आसाराम जी बापू आश्रम के अंदर जा रहे हैं। आश्रम के अंदर कोई गलत गतिविधियां नहीं होती है। एक आश्चर्य की बात है कि आसाराम जी बापू 6 सालों से जोधपुर जेल के अंदर बंद है और उनके सुपुत्र नारायण साईं भी जो सूरत लाजपुर जेल में बंद है। तो आज उनके दर्शन करने आए। और एक आश्चर्य की बात कि इतने आरोप लगने के बाद भी आज भी ये भक्त उनको निर्दोष मानते हैं। और लगातार सरकार से ये भक्त लोग एक ही मांग कर रहे हैं कि जल्द से जल्द आसाराम जी बापू को जल्द से जल्द नारायण साईं जी को रिहा किया जाए। कैमरामैन अंजनी के साथ नीलेश ठक्कर, सूरत लाजपुर जेल से रफ्तार न्यूज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए